सबने तो कछुए के बारे में सुना ही होगा और कई लोगों ने उसे देखा भी होगा, लेकिन क्या आप ये जानते हैं जो कछुए होते हैं उसके दांत नहीं होते हैं। और ये धरती पे सबसे ज़्यादा दिन तक जीवित रहने वाले जीवों में से एक माना जाता है। ये 200 से 250 साल तक जिंदा रहते हैं और इस समय धरती पर कछुए की लगभग 300 से भी ज़्यादा प्रजाति मौजूद है। तो फ्रेंड्स, ये फैक्ट जानकर कैसा लगा कमेंट कीजिएगा एंड लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। और साथ ही साथ अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।